जैसी करनी वैसी भरनी। ये कहानी है तीन चोरों की जो साथ मिलकर हर रात किसी न किसी के घर चोरी करने जाते थे और चुराया हुआ माल आपस में बराबर बराबर बांट लेते थे। एक बार की बात है जब वो तीन चोर एक गांव में चोरी करने के लिए जाते हैं और वहां एक शाहूकार के घर से बहुत सारा माल, रुपए, पैसे, जेवर चुरा लेते हैं। चलते चलते थक हार के एक जगह सांस लेने के लिए बैठ जाते हैं और आपस में बातें करने लगते हैं। आज तो बहुत सारा माल हाथ लगा है। हाँ, अब तो कुछ अर्से आराम से बैठ के मजे से खाएंगे। आज तो खजाना हाथ लगाए, अब इसे आपस में बांट लेते हैं। इतने भी क्या जल्दी है, थोड़ा आराम कर लेते हैं, उसके बाद सामान भी बांट लेते हैं। बहुत भूख लगी है, पहले कुछ खा लेते हैं। मैं बाजार जाता हूँ और मिठाई ले आता हूँ। आज खुशी का मौका है। और वो बाजार के लिए रवाना हो जाता है। बाकी दो चोर सामान की रखवाली के लिए वहीं बैठ जाते हैं। जो चोर मिठाई लेने जाता है उसके मन में लालच आ जाती है और वो सोचता है, क्यों ना दोनों को मिठाई में जहर मिला के दे दूं ताकि चोरी किया हुआ सारा माल मेरा हो जाए। उधर जो चोर सामान की रखवाली पे बैठे हुए होते हैं उनके दिल में भी लालच आ जाता है और वो आपस में सलाह करते हैं कि क्यों ना कुछ ऐसा बंदोबस्त किया जाए जिससे वो एक मर जाए और हम दोनों आपस में माल आधा आधा रख लें। कुछ देर गुजर जाने के बाद वो चोर बाजार से मिठाई लेकर पहुंच जाता है और उसके मन में लड्डू फूट रहे होते हैं कि आज तो मैं अमीर बन जाऊंगा, बस ये लोग मिठाई खा लें। और वो दोनों भी बहुत खुश होते हैं कि आज ये तो मर जाएगा और हम दोनों माला माल हो जाएंगे। इस तरह वो खुशी से मिठाई खा लेते हैं, लेकिन वो जो लाया था वो नहीं खाता। वो जहरीली मिठाई खाते ही दोनों मर जाते हैं और जो एक बाकी बचता है वो बहुत खुश होता है और खुशी से माल की पोटली उठा लेता है और सोचता है, अब तो ये सारा माल मेरा हुआ, मैं अमीर बन गया। और खुशी से पोटली खोल के माल को देखता है। वो जैसे ही पोटली खोलता है उसमें एक बहुत जहरीला सांप होता है जो उसे फौरन डस लेता है। इस तरह वो भी वहीं पे ढेर हो जाता है। वो सांप उन दो चोरों ने रखा था जो मिठाई खाकर मर गए थे। इससे ये साबित हुआ, जैसी करनी वैसी भरनी। किसी और के लिए बुरा चाहोगे तो तुम्हारे लिए भी बुरा ही होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ऑल बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें।